और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अपलायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड, बेस्ट के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर्स कूलर एलईडी टेलीविजन सेमी मशीन्स, जैशने मिलादुन नबी चा सण साजरा केला जातो पाच सप्टेंबर रोजी देशभरातील इस्लाम धर्माच्या अनुयायांनी त्यांच्या घरांमध्ये आणि मस्जिदीमध्ये भक्ती आणि प्रेमाने साजरा केला गणेशोत्सव उत्सवाचं विसर्जन असल्यानं मुस्लिम समुदायाने त्या दिवसाऐवजी सोमवारी मिरवणूक काढली ज्यामध्ये शहरातील मुस्लिम समुदायातील हजारो लोक सहभागी झाले होते यावेळी शहरात जुलूसच्या मार्गावर ठिकठिकाणी स्वागत करण्यात आलं पैगंबर मोहम्मद साहेबांचा जन्म इस्लामिक कॅलेंडरचा तिसरा महिना रबी उल अव्वलच्या बारा तारखेला साजरा केला जातो मिरवणुकीपूर्वी मुस्लिम भाविक पैगंबर साहेबांच्या स्मरणार्थ ओ सलाम वाचत आणि मिरवणूक काढतात त्यावेळी अंबरनाथ मुस्लिम अध्यक्ष हाजी सलीम चौधरी कार्याध्यक्ष आरिफ काझी सचिव इम्रान शेख फ्वाजा युनुस चौधरी चांद शेख अनवर शेख जलाल शेख यांच्यासह मोठ्या संख्येने मुस्लिम बांधव या जुलूस मध्ये सहभागी झाले होते और अमरनाथ फाउंडेशन और पूरा स्टाफ प्रशासन ने अच्छी मदद की है अच्छा बंदोबस्त रहा है और यहाँ पर यादव साहब भी आए थे एडमिनिस्ट्री पी साहब आए थे इसी सी पी साहब बातचीत हुई एस सी पी साहब भी यहाँ पर आए सैन्य साहब भी आए पूरा पुलिस का डिपार्टमेंट अच्छा मदद किए जमात उनको कहेदी से शुक्रिया अदा करती है पूरा स्टाफ को शुक्रिया अदा करती है और इन शीज दस बजे से पहला यहाँ पर खत्म होगा और शांति अमन से होगा इन शाल ये मैं अति बनने के नाते में आवाम से गुजारिश करूंगा शांतिपूर्ण रहे और शांति से जुलूस निकले तभी के लिए ईद ईद मिलादुलनबी सली वल्लम पंद्रह सौ साल का मुबारक अमरनाथ के रहवासियों को ईद मिलादुलनबी सल अल्लाह वसलम मुबारक हो सरकार की आमद भर उम्मीद करते हैं कि हर साल इसी तरह आपसी भाईचारगी के साथ ईद मिलादुलनबी सलील वसल्लम का जुलूस निकाला जाएगा अमन और शांति के साथ और आई हुई अवाम से मैं गुज़ारिश करूंगा कि आज के दिन पंजाब के लिए दुआ करिए वहाँ पर जो बाढ़ आई है वहाँ के जो हालात है हम सबका काम है कि एक अच्छे देशवासी बनने के लिए हमारा काम है कि अपने मुल्क के, के हिस्से के अंदर वहाँ की आवाम परेशान है अगर हो सके तो जो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों के लिए कुछ भी मदद कर सकते हैं तो कोई भी एन के थ्रो वहाँ तक मदद पहुँचाइए और गुजारिश करूँगा कि के के ब्युरो रिपोर्ट स्वानंद मीडिया अंबरनाथ ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा